तो फ्रेंड, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने वीवो फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप वीवो फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका वीवो फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद से आप लोग को बैक आना है। बैक आने के बाद आप लोग को शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को नीचे ऑडियो एडजस्टमेंट में आना है। तो दोस्तों, देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका वीवो फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बूस्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, चलिए तीसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आप लोग को बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप लोग को सिस्टम मैनेजमेंट में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। उसके बाद आप लोग को नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद तो दोस्तों, यदि आप वीवो फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो इस सेटिंग को आप लोगों को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका वीवो फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यही सेटिंग करना है। उसके बाद से आपके वीवो फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।